أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. ترجمة دیکھیں. يا أيها الذين آمنوا يا إيمان والو اذکروا نعمت اللہ علیکم یاد کرو اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو جو اللہ تعالیٰ نے تم پر کی. اس جاءتکم جنودن جس وقت تم پر بہت سارے لشکر چڑھ دوڑے. فارسلنا علیہم ریحا وجنودا لم تروها تو فارسلنا پس ہم نے بھیجے علیہم ان پر ریحن ایک تو ہوا وجنودا اور ایسے لشکر لم تروها کہ جس کو تم نے نہیں دیکھا تھا. وکان اللہ بما تعملون بصیرا اور اللہ تعالی ان تمام چیزوں کو جو تم کرتے ہو دیکھ رہا ہے. دوبارہ ترجمہ دیکھیں. اے ایمان والو یاد کرو اللہ نے اس وقت تم پر کیسا انعام کیا جب تم پر بہت سے لشکر چڑھ دوڑے تھے. پھر ہم نے ان پر ایک آندھی بھی بھیجی اور ایسے لشکر بھی جو تمہیں نظر نہیں آ رہے تھے اور تم جو کچھ کر رہے تھے اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا تھا. یہ سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 9 آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی اور اس کا ترجمہ کیا گیا. پہلے اس کا تھوڑا پس منظر دیکھتے ہیں. یہ سورۃ الاحزاب ہے جو کہ 21 پارے کے آخر سے شروع ہوتی ہے اور 23 پارے تک اور 22 پارے کے شروع تک چلتی ہے. تقریباً آدھے پارے کے قریب یہ سورت ہے. سورۃ الاحزاب جس کا دوسرا نام خندق بھی ہے کیونکہ اس میں خندق کھودی گئی تھی اس جنگ میں, اس وجہ سے اس کو خندق بھی کہا جاتا ہے. اور اسی طرح سورۃ الاحزاب احزاب حزب کی جمع حزب لشکر کو کہتے ہیں چونکہ بہت سارے لشکر اکٹھے ہو کے مسلمانوں پر بڑا سخت حملہ ہوا تھا اس وجہ سے اس کو احزاب بھی کہا جاتا ہے کہ بہت سارے لشکر کفار کے جمع ہوئے. عرب بھی تھے اس میں, ان کے ساتھ دیگر قبائل قریش کے قبائل یہودیوں نے ساتھ دیا تو کافی سخت محاصرہ تھا کہ جس سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو نجات دی تھی. اس وجہ سے اس کا دوسرا نام سورۃ الاحزاب بھی آیا ہے. سورۃ الاحزاب بھی اس کو کہا جاتا ہے. اس کا تھوڑا پس منظر ہم لوگ سمجھتے ہیں اور اس پس منظر میں ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بصیرت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیاست, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلمانوں کے ساتھ معاملات, کفار کے ساتھ معاملات, ایک لیڈر کے متعلق بہت کچھ اس غزوے میں ہمیں سیکھنے کے لیے ملتا. یہاں تو ہم اپنے درس میں کچھ صورتیں کچھ چیزیں مختصراً بیان کریں گے لیکن آپ حضرات سے درخواست ہے کہ اس غزوے سے متعلق تفصیلی معلومات لازمی پڑھیں, ان سے آگاہی حاصل کریں.
क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस उम्मत के लिए एक मोहसिन बन के तशरीफ़ लाए, रहमतुल्लिल आलमीन बनकर तशरीफ़ लाए, उसके साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर एक कायद लीडर के आए, बतौर एक सियासतदान के आए, बतौर एक कमांडर के आए, बतौर एक सिपा सालार के आए, इस गजवे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन किन बसीरत का, किन किन चीज़ों का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजाहरा फरमाया जो कि उम्मत को जिसका दर्स दिया। तो बड़े अहम वाक़यात हैं गज़वे अहज़ाब से मुताल्लिक। इस आयत में तो उसी एहसान की तरफ इशारा किया अल्लाह ताला ने, कि तुम उस वक्त को याद करो कि जब बहुत सारे लश्कर तुम पर हमला आवर हो गए थे लेकिन अल्लाह ने तुम्हें उससे नजात दिलाई। और ऐसे लश्कर थे, आगे जिस तरह आयात आ रही है कि कलेजे मुंह को आ जाए, ऐसे खतरनाक लश्कर जिनको देख के आंखें फटी की फटी रह जाए, ऐसा खतरनाक लश्कर। कि मुसलमान जब हिजरत फरमा के मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले आए थे, कि मक्का मुकर्रमा में जैसा कि मैंने अर्ज किया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुवत से पहले 40 साल की जिंदगी वहां गुजारी, उसके बाद अल्लाह ताला ने नबुवत अता फरमाई, 13 साल तक वहीं तबलीग फरमाते रहे, लेकिन कुफार ने वहां भी सताया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर अल्लाह के हुक्म से हिजरत फरमा के 53 साल की उम्र में तकरीबन मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाई। यहाँ अल्लाह ताला ने इस्लामी माहौल, एक इस्लामी स्टेट मुसलमानों को दी रियासत मदीना के नाम से। यहाँ मुसलमानों ने आके थोड़ा सुकून का सांस लिया था, लेकिन कुफार ने चैन से नहीं रहने दिया। पहली हिजरी में ही गजवाए बदर का वाक्य पेश आ गया, दूसरी हिजरी में गजवाए बदर हुआ, तीसरी हिजरी में गजवाए उहद का वाक्य पेश आ गया जिसमें मुसलमानों को थोड़ा नुकसान हुआ। फिर उसके बाद इन कुफार ने मिल के प्रोग्राम बनाया कि अब एक दफा जम के मुसलमानों पे हमला किया जाए, और इसका जो यानी इस वाक़े का जो असल सबब था वो असल यहूदी थे जो मदीना मुनव्वरा में मुसलमानों के साथ आबाद थे। कि ये मदीना मुनव्वरा में तो आके आबाद हुए थे बहुत पहले, क्योंकि इन्होंने ही देखा था आखिरी नबी की निशानियां कि वो इसी शहर में आएंगे, इनकी किताबों में सारा लिखा हुआ था, हम उन पे ईमान लाएंगे। तो ये काफ़ी अरसा पहले, हालांकि इनका वतन ये नहीं था, इनका वतन तो वहाँ है बनी इसराइल जहाँ पे थे, तो वहाँ से ये लोग हिजरत करके ये लोग यहाँ आके आबाद हुए हैं। बकायदा इन्होंने निशानियाँ देखी कि आखिरी नबी ने यहाँ आना है, लेकिन जब आखिरी नबी मदीना मुनव्वरा में आ गए तो इनको ये बड़ा दुख हुआ था उस टाइम भी जैसे पैदाइश हुई, कि ये तो उनकी औलाद में से आए, इसहाक की औलाद में से, इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से नहीं आए, लिहाजा इन्होंने हठधर्मी की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए थे, हालांकि जानते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो यहाँ पे एक तो मुसलमान थे उनके साथ मामलात थे, दूसरे मुनाफिकीन थे जो जाहिरी तौर पे तो मुसलमान हो गए थे लेकिन हकीकत में ये लोग मुसलमान नहीं हुए थे, एक वो लोग थे। तीसरे यहाँ पे यहूद के कबाइल आबाद, बनु करैजा, बनु नज़ीर, बनु सरतान वगैरह, ये सारे कबाइल यहाँ पे आबाद। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों से मुआहिदा फरमाया, मुआहिदात फरमाए, चूँकि कुफार भी रहते हैं, मुनाफिकीन भी थे पता था, मुसलमान भी थे, मुसलमानों में फिर औस और खजरज दो कबीले ये थे, फिर वो मुहाजरीन जो सारे हिजरत फरमा के आए थे वो हजरात थे, तो इन तमाम हजरात ने मिल के मुआहिदा किया था जिसको हम मीसाक़े मदीना के नाम से याद करते हैं, जिसके तकरीबन 57 या इस तरह शिक थी उसकी। और उसमें ये भी था कि जितने मदीना के लोग हैं अगर कोई मदीना पे हमला आवर होता है तो यहूदियों पे हमला आवर होता है मुसलमान साथ देंगे, मुसलमानों पे कोई हमला आवर होता है तो बतौर एक स्टेट के यहूदी हमारा साथ दें। इस्लाम एक ही ओल्ड में से थे। चले जो भी सवाल हो आप बाद में मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक। तो ये सारे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहिदा फरमाया था कि जो भी होगा सारे एक दूसरे का क्या करेंगे, साथ देंगे। गज़वा उहद में और उसमें यहूदियों का थोड़ा सा अलग था, क्योंकि
तो वो चूंकि गैर मुस्लिम थे, तो इस वजह से इस मौके पे ऐसा हुआ था कि गज़वाए उहद के बाद जो मुसलमानों को हल्का सा नुकसान हुआ, तो उस टाइम इन यहूदियों ने साज बाज करके मुशरिकीन से, वहाँ इनके सरदार गए और वहाँ जाके उनसे मिले, तो इस तरीके से आप लोग बड़ा लश्कर तैयार करें, हम आपका साथ देंगे, आप मदीना पे हमला करें। खैर काफ़ी वहाँ मशवरा वगैरह हुआ, हालांकि मुसलमानों से डरे हुए तो थे, लेकिन उन्होंने फिर भी, कुफार ने बड़ी तैयारी की, और तकरीबन रिवायत में आता है कि बाज में आता है 10,000, बाज में आता है 12,000, और बाज में आता है कि 15,000 का लश्कर लेके वहां से ये लोग निकले, एक बड़ा लश्कर जंगजू, 400 घोड़ों के साथ, 400 ऊंटों के साथ। खैर ये वहां से मदीना, मक्का से रवाना हुए मदीने पे हमला करने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि इस तरह कुफार का एक बहुत बड़ा लश्कर मदीना पे हमला करने आ रहा है, जिसका मुकाबला बहुत मुश्किल है। गज़वे बदर में ये हुआ था कि मुसलमानों ने बाहर जाके मुकाबला किया था। गज़वे उहद में ये हुआ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय कुछ सहाबा के मशवरे से ये थी कि मदीना में रहकर मुकाबला किया जाए, लेकिन कुछ मुसलमान जो बदर में शामिल नहीं हो सकते सके थे, तो उन्होंने जज्बे में आके, नहीं हम तो लड़ेंगे, हम तो ये करेंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैर उनकी बात को तरजीह देते हुए मदीना से बाहर जाके लड़ने का प्रोग्राम बनाया, जिसमें मुसलमानों को ज़ाहरी तौर पर एक थोड़ी सी थोड़ा सा नुकसान पहुंचा था। लेकिन ये जब गजवा आया, गजवा अहज़ाब, तो ये बड़ा खतरनाक गजवा था। इसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सहाबा इकराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम को बुलाया, सहाबा इकराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम को बुला के मशवरा किया, हालांकि अल्लाह के हुक्म से खुद भी कर सकते थे, लेकिन उम्मत को पैगाम दिया कि जो भी इस तरह के वाकयात हों, जो भी कोई चीज़ हो, मशवरा करो, मशवरे में अल्लाह ने खैर रखी। खैर तमाम सहाबा ने मिलकर मशवरा किया, तमाम सहाबा से मुराद बड़े बड़े सहाबा इकराम। तो कुछ हजरात की राय थी कि हमें बाहर निकल के मुकाबला करना चाहिए, कुछ की राय थी कि मदीना में रहकर मुकाबला करना चाहिए। तो इसी दौरान अबू सुफियान रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो शाम वगैरह के, यानी काफ़ी चीज़ों के देख चुके थे, पहले यहूदी थे फिर मुसलमान हो गए थे, अल्लाह ने इनको इस्लाम की दावत से नवाजा, तो ये भी उस मशवरे में शरीक थे। तो जब इनसे राय ली गई कि बाहर के ममालिक में जब ऐसा होता है कि कोई शहर पे हमला हो जाता है, बड़ा लश्कर है, तो क्या करते हैं, इन्होंने फरमाया कि रोम और फारिस वाले जो हैं वो इस मौके पे ये करते हैं कि वो बाहर नहीं निकलते, क्योंकि बड़ा लश्कर है, जब बड़ा लश्कर है और वो दूर से आया हुआ है, तो अगर हम बाहर निकलेंगे तो हमारा छोटा सा लश्कर उसका मुकाबला नहीं कर सकता, तो चंद घंटों में, चंद लम्हात में हम पसपा हो जाएंगे, नुकसान हो जाएगा। तो वो ऐसे मौके पे ऐसा करते हैं कि शहर के गिर्द एक खंदक खोद लेते हैं, यानी ज़मीन की खुदाई करके, जिस तरह नहर होती है ना, बड़ी नहर, तो इस तरीके से काफ़ी गहराई करके खुदाई कर ली जाती है कि बाहर से जो लश्कर आता है वो एकदम हमला भी नहीं कर सकता, और इधर से मदीना में, यानी जो शहर के अंदर लोग होते हैं, वो उन्होंने मोर्चे बनाए होते हैं, वहाँ से तीरंदाजी करते हैं, तो ये तरीका होता है वहाँ पे कि लश्कर को रोका जाए, और लश्कर कुछ अर्सा ज़ाहिर रुकेगा, ज़ाहिर वो मुसाफिर है, तो ऐसी सूरत में उनके साथ बहुत सारे मसाइल हैं, खाने पीने की कमी हो जाएगी, फलां चीज़ हो जाएंगी, तो लश्कर आहिस्ता आहिस्ता पसपा होकर खुद ही वापस हो। तो हम भी ऐसा करते हैं कि मदीना मुनव्वरा के बाहर खंदक खोदनी चाहिए। खैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी राय पसंद आई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने राय रखी और खंदक खोदने का फैसला। तो मदीना के एक तरफ तो पहाड़ है, अगर आप गए हो मदीना के एक तरफ पहाड़ी सिलसिला है, दूसरी तरफ खास तौर पर जहाँ से मक्का मुकरमा की तरफ जाने का रास्ता था, तो इस तरफ खंदक खोदी गई, और ये तकरीबन 3 मील खंदक खोदी गई, यानी तकरीबन 5 किलोमीटर जिस तरह के बनता है। तो मदीना चूंकि उस जमाने में छोटा सा शहर था, तो उस वक्त चारों तरफ मदीना के 3 अतराफ में खंदक खोदने का प्रोग्राम बना, और लश्कर वहां से रवाना हो चुका है मक्का मुकरमा से, और चंद दिनों में पहुंच जाएगा। खंदक की खुदाई एक तो खुफिया तरीके से करनी थी और जल्दी जल्दी करनी थी कि उनके पहुंचने से पहले खुदाई मुकम्मल। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10-10 सहाबे किराम की जमात बनाई, और 10-10 गज, या इस तरीके से 10-10 मीटर मुसलमानों के दरमियान तकसीम कर दिया, और निशान लगाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकायदा कि यहाँ से खंदक खोदी जाएगी, यहाँ तक एक लाइन बनाई गई कि यहाँ से लेके वहाँ तक फलां 10 सहाबी, यहाँ से वहाँ तक फलां 10, एक खोदे उसके बाद दूसरा तीसरा, बारी बारी खंदक की खुदाई शुरू कर दे, और सबने ये 1-2 दिन में, 3 दिन में मुकम्मल कर दिया, सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शुरू हो गए। तो उस वक्त हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इनके दरमियान भी काफ़ी लंबे वाक़ियात थे कि
भाई ये अंसार के साथ शरीक हो या मुहाजरीन, वो कहते थे चूंकि इन्होंने मशवरा दिया हमारे साथ आओ, मुहाजरीन कहते थे हमारे साथ आओ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मेरे साथ, यानी इनकी एक जमात बनाई गई, तो ये भी खुदाई में शरीक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी बनफ्स नफीस शरीक हुए और तकरीबन 3 मील के करीब लंबी खंदक खोदी। अब इनकी गहराई कितनी थी, चौड़ाई कितनी थी, इसका हदीस अहादीस में कोई वाज़ह तذکرہ नहीं मिलता, लेकिन ये कि इतनी वाकई होगी कि जिससे कुफार जो है छलांग मार के या उनका घोड़ा वगैरह इसको उबूर ना कर सके, यानी अगर 15-20 फिट भी हो तो तकरीबन इतना फासला हो सकता है कि आमतौर पे घोड़ा वगैरह उसको, ऊंट वगैरह उबूर नहीं कर सकता, एक इंसान भी आमतौर पे जम नहीं लगा सकता। और गहरी भी इतनी होगी कि अगर कोई गिरे तो वो अंदर गिर जाएगा, दोबारा पार नहीं कर सकता, उठ नहीं सकेगा। तो इस तरीके से मदीना के तीनों अतराफ में एक खंदक खोद दी और मदीना के तरफ सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हु मोर्चे बना के बैठे। अब चूंकि इस तरह का कभी पहले नहीं हुआ था, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसीरत थी, तो जैसे कुफार का लश्कर मदीना मुनव्वरा के पास पहुंचा है तो पहले तो एकदम ये चीज देख के हैरान रहे कि ये क्या इतनी, ये क्या खुदाई की हुई है, अब आगे कैसे जाना है, ये तो 100 मसले। फौरन उन पे एक प्रेशर आया और आगे पार नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप खंदक के करीब आने लगते हो, मुसलमानों के आगे मोर्चे बने हुए, तेजी से तीरंदाजी होती है जिसकी वजह से नुकसान हो जाता है, और कोई चारा नहीं, अब क्या करें। फिर वो उसी कश्मकश में उन्होंने पड़ाव डाल दिया वहां। अब लश्कर तकरीबन 12,000, 15,000 या एक रिवायत में 10,000 का लश्कर, उन्होंने पड़ाव डाल दिया। अब एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे, काफी दिन गुजर गए, लेकिन खंदक पार नहीं कर सकते। खंदक के करीब जाते हैं तीरंदाजी हो जाती है, कोई अगर तेजी से जाएंगे अंदर गिर जाएंगे तो बड़े मसले हो जाएंगे। और दूसरे के अल्लाह ताला की मदद से, अल्लाह ताला की तरफ से काफी मदद मुसलमानों की यहाँ पे आई। और एक से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा जो साथ थी वो फरमाती हैं कि ये बहुत कठिन मरहला था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद दिन मैं देखती रही कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए नहीं, यानी अपने खेमे में जैसे आते अचानक कहीं से हल्की सी आवाज आती, फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां चले, फिर आते, फिर यानी कोई लम्हा सोए नहीं। तो ये दिन भी ऐसे गुजरा, रात भी ऐसे गुजरी। सहाबे किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम, एक तरफ इसका मसला था, दूसरी तरफ बनू कुरैज़ा का मसला था कि जो मदीने के अंदर ये लोग थे, तीनों किस्म के कबाइल थे यहूदियों के, इनमें बनू कुरैज़ा जो था इनके जो सरदार थे, ये गए थे आप मक्का मुकरमा में और इन्होंने साजबाज की थी कि आप हमला करो, हम आपका साथ दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इसकी इत्तला मिली थी तो अब अंदर से भी हम हमले का खदशा था, तो औरतें पीछे किले में थीं, घरों में थीं, खदशा था कहीं ये लोग मदीने के बैक साइड से पिछली तरफ से हमला न कर। और अब इन्होंने फिर माहिदा भी तोड़ दिया, कुफार के साथ माहिदात किए, तो पता चला जी मिसाके मदीने में जो माहिदा हुआ था वो इन लोगों ने तोड़ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी भी परेशानी, तो आपने जो औस और खजरज के सरदार थे साद बिन मुआज, साद बिन उबादा, दोनों को भेजा कि जाके तुम वाकई देख के आओ कि बनो करेजा के सरदार जो है काम आया, वाकई उसने माहिदा तोड़ दिया ही नहीं तोड़ा, अगर तो नहीं तोड़ा वाजे आके बता देना खुले लफ्जों में ताकि सब मुसलमानों को पता लग जाए कि उन्होंने माहिदा नहीं तोड़ा, और अगर उन्होंने माहिदा तोड़ दिया कुफार के साथ मिल चुके तो ऐसी सूरत में गोलमोल बात करना ताकि मैं और जो बड़े बड़े साहब हैं वो तो समझ जाए, बाकी अफरा तफरी ना फैले। खैर ये दोनों हजरात गए काब के पास, जब देखा तो वाकई माहिदा उन्होंने तोड़ दिए थे, तो इन्होंने खैर काफ़ी उनको बुरा भला भी कहा और वहाँ से वापस आके और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गोलमोल बात की, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि उन्होंने भी हद शिकनी कर दी। तो बड़े अजीब हालात थे, मुसलमानों के पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं, सारे अजीब मरहले, ठंड का भी ज़माना था, ऐसी सूरत में बाहर से भी लश्कर का हमला, अंदर से भी लश्कर का हमला, हर तरफ से मुसलमान थोड़ी तादाद में, मुसलमानों की तादाद तकरीबन 3,000 के लगभग थी और उसमें भी चंद घोड़े थे, चंद ऊँट थे, ज्यादा कोई नहीं था और असलहा भी नहीं था। यहाँ तक के साथ भी नौबादों जो सरदार है जब अपनी वालदा से मिलने गए हजरत आयशा, उस टाइम पर्दे का हुक्म नहीं था, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती कि मैंने देखा कि इनकी जीरा से इनके हाथ भी बाहर आ रहे हैं, इतनी छोटी जीरा थी। तो मैंने इनकी वालदा से कहा भाई इनको जीरा तो बड़ी दें कोई, उन्होंने कहा नहीं भाई यही है, अल्लाह ताला जो चाहेंगे होंगे। और वहीं से फिर इनको तीर भी लगा था जो इनके रक्त पे लगा, जिसकी वजह से इनकी शहादत भी हुई। तो खैर ये बड़ा अजीब समा था, हर तरफ से खौफ व हरास था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान थे। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद नुसरत के लिए काफ़ी सारी चीज़ें, इत्मीनान दिलाया, सुकून दिलाया। तो तकरीबन 8-10 दिन गुजर गए, जब ज़्यादा दिन गुजर गए तो कुफार ने देखा अगर हम इसी तरह बाहर पड़े रहेंगे
तो हमारा तो राशन सारा खत्म हो जाएगा, हमारे फौजों में सुस्ती फैल जाएगी, जो है वो खत्म हो जाएगा। तो ऐसा करते हैं, एकदम मिलके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खंदक किसी तरह उबूर करो हमला। तो इन्होंने एक दिन प्रोग्राम बनाया सुबह सुबह, तो इन्होंने बड़ी खतरनाक हमला की, जहाँ तक कि मुसलमान मुसलसल तीर अंदाजी करते रहे, तीर अंदाजी करते रहे। और वो ऐसा सख्त दिन था कि उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार नमाजें भी कजा हो, जहर असर मगरिब ईशा, चार नमाजें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस दिन कजा हो गई थी। उसमें कजा का हुक्म भी आया कि कजा नमाजें किस तरीके से अदा की जाती हैं, किस तरीके से पढ़नी। तो बड़ा सख्त दिन था, अल्लाह ताला ने उससे भी मुसलमानों को नजात अता फरमाई। और फिर ऐसे ही सिलसिला चलते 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 तकरीबन महीना हो गया। बहुत सारे वाकयात हैं, मैं शॉर्टकट आप लोगों से अर्ज कर। एक महीने का वक्त होने वाला था और कुफार में यानी बुजदिली भी फैलना शुरू हो गई थी। वो आगे आना चाह रहे थे लेकिन आ नहीं सकते थे। कुछ अल्लाह ताला ने इस तौर पे मोजजात जाहिर फरमाया, जिसका एक इस आयत में भी तस्करा है। इसी दौरान एक ये वाक्य पेश आया कि उसैद नामी, गालिबन मेरे ख्याल उसैद नामी, कि ये एक कबीले के सरदार थे कुरेश में से। ये अचानक कहीं मिलने के लिए आए, तो अल्लाह ताला ने इनको इस्लाम की दावत दे दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और मुसलमान हो गए, इस्लाम कबूल किया। जब इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, किसी के स्पीकर खुला हुआ है, बंद करें। जी कुर्रतुल ऐन, शायद आपका स्पीकर खुला, उसको बंद करें। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये मुसलमान हुए, और मुसलमान होने के बाद इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज किया कि मेरे लायक अगर कोई खिदमत हो, मैं कोई ऐसा काम कर सकूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज्यादा तो नहीं, लेकिन तुम ये करो कि तुम अपनी वापस अपनी जमात में जाओ, जो कुरैश में से तुम्हारी जमात है, जो तुम्हारा कुरैश में से नहीं, जो तुम्हारा कबीला है। तो उनको जाके तुम कहो भाई मुसलमान बहुत यानी पावरफुल है, हमारे लिए लड़ना मुश्किल है, तो लिहाजा तुम अपने लोगों को जंग से लेके हट जाओ। जब तुम हट जाओगे तो उसका फायदा ही होगा। अभी तक तो उनको नहीं पता ना कि तुम मुसलमान हो गए। तुम जब हट जाओगे तो उसका फायदा ही होगा कि कुफार में और बुजदिली फैलेगी और ये यहाँ से निकल जाए। लेकिन इनके जहन में एक और तरकीब है। ये खैर यहाँ से चले गए। यहाँ से जाने के बाद अब जो यहूदी थे बनो करैजा वाले, उनको भी ये था भाई ये काफिरों के सरदार हैं, वो भी दोस्त थे इनके। और इधर कुरैश वाले जितने थे, ये कुफारे मक्का, इनके भी ये दोस्त थे क्योंकि कबीले के सरदार। तो इनके जहन में तरकीब आई, इन्होंने कहा भाई चाल चलते, क्योंकि जंग में हर तरह की चाल चली जा सकती। ये पहले गए यहूदियों के पास, उनके सरदार के पास, काब के पास, और उनसे जाके अर्ज किया भाई देखो तुम लोगों ने कुफार के साथ मुआहदा किया और कुफार का कोई पता नहीं है, वो हार जाए या जीत जाए। तो अगर तो तुम कुफार का वाकई साथ दोगे, तो अगर खुदा ना खास्ता ये हार गए और यहाँ से भाग गए, ये तो चले जाएंगे अपने मुल्क में, अपने मुल्क से मुराद मक्का में चले जाएंगे, लेकिन तुम तो मदीना में रहते हो, तुम्हारा तो अपना वतन भी नहीं है, फिर तुम्हारे साथ क्या मामला होंगे, अब तुम खुद ही इसको देख। अब वो थोड़ा यहूदी डरे भी। तुमने कहा मैं तुम्हें ऐसा मशवरा देता हूँ कि तुम ऐसा करो, पता नहीं ये कुफार तुम्हारा साथ दें, तुम ऐसा करो कुफार के कबाइल के पास जाओ और उनसे जाके कहो भाई हमें तुम लोगों पे इत्मीनान नहीं है, पता नहीं ऐसा ना तुम लोग निकल जाओ, भाग जाओ, हम लोग फंस जाए। ऐसा करो तुम अपने चंद कुरेश के जो सरदार हैं, तुम इनको गिरवी के तौर पे हमारे पास रखवाओ, ताकि हमें इत्मीनान हो कि तीन सरदार तुम्हारे हमारे कब्जे में, लिहाजा तुम भागोगे नहीं। इन्होंने कहा यार बात तो सही है, हम ऐसा करते हैं, हम कल ही जाते हैं कुरेश के पास जाके बात करते हैं, हमें कोई गारंटी चाहिए, ऐसा ना ये लोग भाग जाएं, हम मुसीबत में पड़ जाएं। और इसी दौरान ये यहाँ से फारिग हो के ये उसैद नामी जो सरदार थे, ये गए कुरेश के पास, कुरेश से मुराद नहीं मक्का मुकरमा, गए कुफार के पास। इन्होंने जाके अब उनसे कहा कि भाई देखो ये यहूदी तुम्हें यहाँ पे ले तो आए हैं, लेकिन पता नहीं तुम्हारा साथ दें ना दें, पता नहीं ये हमारा साथ दे रहे हैं या मुसलमानों का साथ दे रहे हैं, कोई पता तो नहीं। और मुझे इतला मिली है ये तुमसे कुछ सरदार मांगेंगे और ये सरदार जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर देंगे, इनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुआहदा हो चुका है शायद, कि कुफार को ये उनके हवाले करेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको कत्ल कर देंगे, तो इस बहाने ये फिर उनको माफ़ फरमा दें, तो अपने आप बचाओ के लिए तुम लोगों से शायद सरदार मांगे।
तो अगर तो इस तरह ये मांगने आएंगे, इसका मतलब ये गड़बड़ी लोग हैं यहूदी। कुरेश में भी अब अजीब बातें फैली। सही, उसके बाद ये अपने जो इनका कबीला था, जो इनके लोग थे जो लश्कर में थे, उनके पास गए और उनसे जाके भी कहा कि भाई ये मुसलमानों से लड़ने की ताकत वाकत इनमें नहीं है, ये ऐसे ही ड्रामे कर रहे हैं, 20-25 दिन इनको हो गए हैं और ये सारे यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये हमें भी मरवाएंगे, हमें चुपचाप निकलना चाहिए, छोड़ो इनको, इन्होंने कुछ करना वरना है नहीं। तो इधर इन्होंने अपने लश्कर को तैयार किया जो इनके थे, और उधर उन दोनों में ऐसी बातें फैला दी। अगले दिन ये यहूदी बनू कुरैज़ा वाले, इनके सरदार इनके सरदार जो थे वो कुरैश के पास गए कि ताकि भाई इनसे ये पता नहीं हमारा साथ दें ना दें, तो लिहाजा इनसे कुछ सरदारों का मुतालबा किया जाए कि एक दो बंदे हमारे पास ऐसे भेजो। ये जैसे ही वहां पहुंचे, अभी उनके दिमागों में तो पहले ही आया हुआ था, क्योंकि वो कहते हैं जब नेगेटिविटी डाल दी जाए दिमाग में तो फिर तो आदमी में कोई पॉजिटिविटी आ नहीं सकती ना। अब जैसे जाके इन्होंने अपने जावी में बात की, उनके जहन में पहले ये था अच्छा ये हमारे सरदार लेके जा रहे हैं, ये जाके मुसलमानों के हवाले कर देंगे। तो खैर यहाँ इनके दरमियान थोड़ी मुँह मारी होगी, गर्मा गर्मी होगी। तो जब गर्मा गर्मी हुई, इन्होंने उनसे इनकार किया, उन्होंने इनसे इनकार किया, दोनों ने गोया कि एक दूसरे में लड़ाई हो गई, दोनों एक दूसरे के साथ देने के लिए तैयार नहीं हुए। तो यहाँ इनकी चाल काम आ गई, तो यहूदी इनसे बदजन हो गए कुरैश से, और कुरैश जो है यहूदियों से बदजन हो गए। कि इसका मतलब यह है कि इन्होंने साथ नहीं देने, ये वाकई गद्दार हैं, मुनाफिक हैं या जो भी। खैर ये यहूदी तो वापस चले गए, और इन्होंने जाके यानी अब इनकी पुश्त पनाही खत्म कर दी। एक तो ये फायदा हो, दूसरा कुरैश को भी यहाँ से जब उनको मिला यार हम इतने दिन से यहाँ पे हैं, हमें फायदा नहीं हो रहा, ऊपर से जिन्होंने साथ देना था वो भी हमारा साथ छोड़ गए, तो अब एक वैसे ही खौफ पैदा हो जाता है, अगर से लश्कर तो बहुत बड़ा था, और दूसरे ये कि जब आप दूसरी तरफ से हमला करने के लिए आते हो तो आपकी फौज है, उसको खाना खिलाना है, उसको 100 मसले हैं, उसकी सारी जिम्मेदारियां, गैर मुल्की जब आप आते हैं दूसरे मुल्क से आते हैं, घर वाले चलो मुल्क वाले हैं वो तो कुछ ना कुछ कर रहे हैं, बाहर से जो आई उनके तो राशन पानी खाना पीना रोजाना, पता नहीं ये सुना था यानी कि इस गजबे में 10 ऊंट रोजाना कुर्बान होते थे, 10 ऊंट को जिबा करते थे। और उसके ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जासूस को पकड़ लिया था इस गजबे में, जासूस से पूछा कि कुरैश का लश्कर कितना है, उसने नहीं बताया, काफी कुछ किया लेकिन मारा पीटा लेकिन उसने नहीं बताया। खैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा छोड़ दो इसको, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर खाना पेश किया, खाना आया, खाना उसके सामने भी रखा, तो आपने वैसी बातों बातों में हमारे यहाँ तो इतने ऊँट रोजाना यानी जिबा होते हैं, कुरैश के वहाँ कुफार की तरफ पता नहीं कितने होते हैं, तो जो जासूस था वो फौरन बोल पड़ा 10 ऊंट वो रोजाना जिबा करते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर अंदाजा लगाया कि 1 ऊंट 1000 बंदों के दरमियान खाए जा सकते हैं, इसका मतलब लश्कर की तादाद तकरीबन 10,000 के लगभग इससे ज्यादा। वो जासूस हैरान रह गए कि क्या कहाँ से इन्होंने अंदाजा लगाया। तो खैर ये वाकया इस तरह के पेश आए, और फिर अल्लाह ताला ने एक हवा भेजी है, बड़ी सख्त आंधी भेजी, जो अल्लाह ताला का मौजूदा था, और ये बिल्कुल एंड में जब उनमें बुजदिली तो फैल चुकी थी कुफार में, जानों की तैयारियों में थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पहली रात, बड़ी ठंड थी सर्दी थी, सहाबा सारे दिन के थके हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को जमा फरमाया और है कोई जो कुफार में जाए और वहां की जासूसी करके वहां के हालात ला के हमें बताए, तो किसी सहाबी में इतनी हिम्मत नहीं थी, इतनी ठंड इतनी सर्दी सारे दिन के थके हुए और फिर कुफार के लश्कर में जाना फिर वहां से हालात मालूम करने वापस आना, कोई सहाबी नहीं बोले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा ऐलान फरमाया लेकिन दोबारा कोई नहीं बोले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी मरतबा ऐलान फरमाया लेकिन फिर भी कोई नहीं, ऐसा यानी कठिन मरहला था। फिर आपने हजरत हुजैफा को इरशाद फरमाया कि भाई हुजैफा जाओ तुम कुफार की तरफ से हमें खबर ला, तो खुद फरमाते कि इतनी सर्दी और मेरे पास कपड़ा भी नहीं था, मैं एक चादर में हल्का सा लिपटा बैठा था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे हुक्म दिया मैं फौरन तामील के लिए खड़ा हो गया, और मैं कुफा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया देखो सिर्फ देख के आना है, वहाँ कोई गड़बड़ नहीं करना, कोई भी गड़बड़ नहीं करना, सिर्फ देख के आ जाना। खैर कहते हैं मैं जैसे ही चलना शुरू किया है तो कह रहे हैं अल्लाह ताला की तरफ से ये हुआ कि मेरी सारी सर्दी दूर हो गई, थकावट दूर हो गई, और ऐसा जैसे मैं गर्म कमरे में बैठा हुआ, गर्म हमाम में बैठा हुआ, ऐसी मेरी हालत, और मैं बिल्कुल फ्रेश होके आराम से गया कुफार के लश्कर में दाखिल हो गया, तो कुफार लश्कर में देखा कि हर तरफ अफरा तफरी है, हवाएं चल रही हैं, उनके खेमे उखड़ रहे हैं, देगें उलट गई उनकी, काफ़ी इस तरह के वाकयात मैंने देखे, और खुद उनके सरदार जो हैं वो इस कश्मकश में कि अब वापस जाया जाए। तो कह रहे इसी दौरान अबू सुफियान
वो मशवरा करने लगा था अपने सरदारों से, तो उसने ऐलान किया भी देखो यहाँ कोई जासूस तो नहीं मुसलमानों का। तो हजरत हुज़ैफ़ा फरमाते मैंने जल्दी से अपने साथ वाले को पकड़ा, मैंने कहा भाई तुम कौन हो? तो कह रहे उसने फौरन मुझे, तुम मुझे नहीं जानते, मैं तो फलां कबीले का हूँ मैं। अच्छा, मैंने कहा जी। तो इन्होंने बड़ी समझदारी का मजाक, कबल इसके वो पूछे मुझे झूठ बोलना पड़े, तो इन्होंने उससे पूछ लिया, उसने कहा मैं तो फलां कबीला फलां सरदार। अच्छा, ठीक है, तुम तो अपने ही लोग। उसके बाद उसने फिर ऐलान किया भाई अब लड़ने की ताकत नहीं है, लिहाजा हमें कूच करना चाहिए, लिहाजा तैयारियां करो, सब कुछ करो, जो भी करना है अपने सामान वामान बांधो, सारी चीजें खत्म होती जा रही। खैर ये हजरत हुज़ैफ़ा ने सारा सुना, और ये उस दौरान फरमाते भी है कि एक वक्त आया कि अबू सुफियान बिल्कुल मेरे तीर के लश्कर दहाने पे थे, मेरा दिल किया कि तीर निकाल के इसको तो यहीं शूट कर दो, लेकिन मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात याद आ गई कि हुज़ैफ़ा वहां कुछ करना नहीं है, बस खामोशी से देख के आ जाए। खैर ये वहां से वापस हुए और आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में शरीक थे, नमाज पढ़ रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए। इन्होंने इत्तला दी कि कुफार तो बस जाने के मंसूबे बना रहे हैं, डर चुके हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, और ये मौका कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजरत हुज़ैफ़ा फरमाए तो मुझे दांत दिखाई दिए, सफेद दांत रात की रोशनी रात में मुझे दिखाई दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने दिनों से जो परेशान थे, और इस गज़वे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान थे क्योंकि हर तरफ से बड़ा लश्कर था, मसाइब थे, मुसीबतें थी, हालात इस तरह के थे। कई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें वाक़यात, हज़ारों वाक़यात हैं, अल्लाह ताला मौका दे तो तफसील से इसको पढ़ना चाहिए। खैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर मुस्कुराए और खुशखबरी दी कि अल्लाह ताला ने, यानी खुशखबरी दी है कि अनकरीब इससे छुटकारा अल्लाह ताला दिलाने वाले हैं और ये चंद लम्हों के मेहमान। उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने तेज़ आंधी भेजी, तेज़ आंधी भेजी जिसकी वजह इनके खेमे उखड़ गए, देगी उलट गई, खाना पीना उखड़ गया, और ये अपना कई सामान वहाँ छोड़ के इन लोगों ने फरार इख्तियार किया। और यहाँ फिर अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को खुशखबरी सुनाई कि कुफार जो है वो डर के भाग चुके हैं, और अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इस गजवे में बड़ी कामयाबी अता फरमाई। इसी गजवे में हजरत मुआज़ रजी अल्लाह ताला ने, जो अनसार के सालार भी थे, तो उनको मैंने बताया कि उनको तीर लगा था, तो उनके जुबान से भी एक दुआ निकली थी। उन्होंने ये कहा कि, और वो खास रग जो होती है वो कट चुकी थी, खून काफी बह चुका था, तो उन्होंने कहा कि या अल्लाह अगर तो ये मुसलमानों का आखिरी गजवा है बड़ा है तो फिर तो भले मुझे शहादत दे दे, लेकिन अगर इसके बाद भी कोई गजवा है, इसके बाद भी अगर कुफार हमला करेंगे, तो या अल्लाह फिर मुझे जिंदगी देना ताकि मेरे नबी को जिन लोगों ने तकलीफ पहुंचाई है मैं चाहता हूं कि मैं उनका इबरतनाक अंजाम देखूं और मैं आखिरी दम तक उनके साथ रहूं। और दूसरी, ये जो यहूदियों ने बदअहदी की है, या अल्लाह इनकी हलाकत तक, इनकी बर्बादी तक मुझे जिंदा रख। अल्लाह ताला ने इनकी दोनों दुआएं कबूल फरमाई, कि इसके बाद ऐसा कोई उनमें हिम्मत नहीं हुई कुफार में कि कभी दोबारा मदीना पे क्या करें, हमला करने की सोचें या हमला करें। हाँ, फिर उसके बाद गजवा नहीं हुआ, उसके बाद सुलह हुदैबिया का वाक्य पेश आया, फिर फतह मक्का, मुसलमानों ने मक्का मुकर्रमा पे हमला किया। खैर इस तरीके से अल्लाह ताला ने इस गजवे में, गजवा अहज़ाब में मुसलमानों को फतह अता फरमाई, और जैसे ही कुफार डर के भागे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्तला दी, कुछ सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला ने अपना यानी वापसी घरों की तरफ कूच का इरादा फरमाया, कि इसी दौरान हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम दहिय कल्बी की सूरत में तशरीफ लाए और आगे फरमाया कि आप लोगों ने तो अपनी जीरें खोल दी हैं लेकिन फरिश्तों ने अभी तक नहीं खोली, फरिश्तों ने अभी तक नहीं खोली, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहीं से फौरन बनू करैजा के कबीले की तरफ जाएं, बनू करैजा के किलों की तरफ जाएं और उनसे जाके लड़ाई का हुक्म है कि या तो उनको सबको यहाँ से ख़त्म करें या जो भी उनके साथ करना है वो मुआमला करें। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से बनू करैजा की तरफ गए, वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनू करैजा से उनका मुहासरा किया, तकरीबन काफ़ी दिन उनका मुहासरा रहा। फिर उन्होंने जब देखा कि दाल निकलने वाली, तो उन्होंने कहा कि हज़रत साद जो हमारे दोस्त हैं तो वो हमारा फैसला करें, और उस दौरान वो बिल्कुल आखिरी लम्हात में थे हज़रत साद, उनको उठा के लाया गया जख्मी हालत में, कि ये लोग चाहते हैं कि आप इनका फैसला करो, जो आप करोगे तो वो मान लेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इख्तियार दे दिया, तो उन्होंने फैसला दिया था फिर इनके जितने मर्द हैं उनको कत्ल किया जाए, क्योंकि इन्होंने ऐने आखिरी मौके तक इन्होंने मुसलमानों को ख़त्म करने की कोशिश की और हर तरह इन्होंने कुफार के सपोर्ट की, माहदा तोड़ा, लिहाजा जितने इनमें जंगजू लोग हैं उन सबको मार दिया जाए और इनकी औरतों को जो है उनको कैद बनाया जाए और इनके माल वगैरह सारे जब्त कर लिए जाए और इनको बाकी जो इस तरह उनको खैबर की तरफ क्या कर दिया जाए, इस तरीके से माहदात हुए। तो फिर इस मौके पे इन तमाम जो जंगजू लोग थे उनको
उनका सर कलम किया गया था, उनको कत्ल किया गया था। और ये हज़रत साद रज़ी अल्लाह, और उसके बाद हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला को अल्लाह ताला ने शहादत अता फरमा दी। तो ये देखें, ये वो आयत है, ये वो सूरत है जिसमें इसका तफसीली तस्करा भी आया है। लेकिन इस आयत में या अय्युहल्लज़ीना आमनु उस्करू, ऐ ईमान वालों अल्लाह ताला की उस नेमतों को याद करो जो अल्लाह ताला ने तुम पर की। कब की? इस जाअतकुम जुनूदुन, जब तुम पर लश्कर दौड़ आए, लश्कर दौड़े आए, तुम पर हमला बर हुए। फअरसलना अलैहिम रीहा, तो अल्लाह ताला ने उन पर एक आंधी भेजी, वही जिसको मैं हवा कह रहा था, आंधी भेजी, तूफान भेजा। वह जुनूदन, और ऐसे लश्कर, यानी इसका मतलब फरिश्तों के लश्कर भी आए, जिस तरह से जिब्राइल अलैहिस्सलाम बाद में आए कि आप लोगों ने तो ये जिरे उतार दिए हैं लेकिन फरिश्तों ने अभी तक नहीं उतारे। वह जुनूद लम तरोहा, और ऐसे लश्कर के जिनको तुमने नहीं देखा था, उस नेमत को लिहाजा तुम याद करो। वकान अल्लाह बिमा तामलूना बसीरा, और अल्लाह ताला जो तुम करते हो उन तमाम को देखने वाला है। ऐ ईमान वालों, याद करो अल्लाह ने उस वक़्त तुम पर कैसा इनाम किया जब तुम पर बहुत से लश्कर चढ़ आए थे, फिर हमने उन पर एक आंधी भी भेजी थी, और ऐसे लश्कर भी जो तुम्हें नजर नहीं आ रहे थे, और तुम जो कुछ कर रहे हो अल्लाह उसे देख रहा है। ये आयत नंबर हमारी 9 थी, और इसके बाद आयत नंबर आप लोग 41 खोलें, उसमें भी एक छोटा सा हुक्म है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ये भी हमारी इसी आयत का हिस्सा है कि इससे पहले अहज़ाब का तस्करा, इन चीज़ों का तस्करा है, इससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी आखिरी नबी होने का तस्करा है, माकान मोहम्मद नबा वगैरह, यानी यह आयत है ना, माकान मोहम्मद नबा हादिम रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबी। और उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने कि अल्लाह ताला ने जब इतने तुम पर एहसान किए, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असील, ऐ ईमान वालों अल्लाह ताला का जिक्र कसरत से करो, अल्लाह को कसरत से क्या करो, याद करो, और सुबह शाम उसकी तस्बीह बयान करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, जब अल्लाह ने सारी नियमतें दी, अल्लाह ने तुम पर एहसान किए, अल्लाह ने तुम पर तुम्हें फतह अता फरमाई, अल्लाह ने दुनिया में तुम्हें तुम्हारा नाम रोशन किया, जिस तरह के हज़ाब में बहुत सारे वाक्यात इस तरह, आप जब खंदक की खुदाई में एक पत्थर आया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर खुद आए, उस पत्थर पे कुदाल मारी, रोशनी निकली, दूसरी मारी, तीसरी मारी, और इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाम और मिस्र के महल्लात दिखाए गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे पेशन गोई दी गई कि यहाँ तक मुसलमानों की फौजें पहुँचें। मुनाफिकीन उस टाइम भी हंसते थे, कैसी बातें करते हैं, खाने को तो है नहीं कुछ, पर इस गजवे में, यानी वही गजवा है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भूख की वजह से अपने पेट पर दो पत्थर बांधे हुए, एक सहाबी उन्होंने दिखाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि मैं एक पत्थर बांधा हुआ है कि पेट भूख की वजह से यूं मुड़ जाता है, तो सीधा कमर रखने के लिए पत्थर बांधा हुआ। उन्होंने आपको जब ला के दिखाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जब कपड़ा उठाया, दो पत्थर बांधे हुए, क्या आलम होगा उस टाइम भूख का आलम। और इसमें एक सहाबी भी है, वो फरमाते हैं मैंने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत देखी तो मैंने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में दावत करूँ, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक छोटी सी बकरी का बच्चा था, उसको ज़िबा किया, ज़िबा करने के बाद आपको जाके बताया, तो आपने फरमाया भाई तुम्हारे और उनकी अहलिया ने घर में थोड़ा सा इंतज़ाम किया था, भाई 20-30 बंदे, 10-15 बंदों के लिए आटा गूंदा और सालन वगैरह बनाया, पर आपके कान में आके उस सहाबी ने फरमाया कि आप आके खाना खाएं, हमारे घर खाना खा लें, हमने आपके लिए इकराम किया, और कुछ सहाबा को लिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है। अब वो जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे लश्कर को कहा भाई फलाने दावत किया, हमें बारी बारी सारे चलो। अब वो सहाबी ने जैसे देखा इतने सारे सहाबा आ रहे हो, तो घर में जाके फ़ौरन अहलिया को बताया, अहलिया से ये तस्करा किया है, अहलिया को बताया कि भाई इस तरह तो वो तो पूरे सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम तशरीफ ला रहे हैं। तो उन्होंने कहा भाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ हैं, उन्होंने कहा फिर टेंशन नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके देखची पे जो देख थी उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए, उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए, और बैठने के बाद आपने फरमाया कि इसका ढक्कन नहीं उठाना और तुम रोटी से कपड़ा नहीं उठाना, बस बनाती रहो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रोटियां उठा के देते रहे और देचकी में से सालन डालते रहे डालते रहे डालते, यहाँ तक कि पूरा लश्कर 3,000 का जो लश्कर था सारा खाना खा के चला गया, लेकिन अब तक वो सालन वैसे का वैसा था, रोटियां वैसे की वैसे थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुजज़ा। तो इस तरह के बहुत सारे वाक़यात हैं। तो जब अल्लाह ताला ने तुम पर नेमत की, या ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, अल्लाह को कसरत से याद करो, अब तुम्हारा तकाजा क्या है कि अल्लाह का जिक्र कसरत से करो, कसरत से करो, दिन रात सुबह शाम, वसब्बिहूहु बुकरतन व असील, और सुबह शाम उसकी तस्बीह बयान। हमारे लिए भी पैगाम है कि देखिए जिक्र ऐसी चीज़ है, पहले भी बात आई थी, मैंने अर्ज़ किया था
कि बाकी कुरान मजीद की तिलावत पढ़ने के लिए हमें वजू करना पड़ता है, देख के अगर हम पढ़ रहे हैं, हाथ लगा रहे हैं, नमाज के लिए वजू करना पड़ता है, बाकी चीज़ों के लिए वजू करना पड़ता है, वो तहारत हासिल करनी पड़ती है। लेकिन जिक्र ऐसी चीज़ है कि इसके लिए कोई कैद नहीं, इसके लिए ना मस्जिद की कैद है, इसके लिए ना मुसल्ले की कैद है, इसके लिए ना किबला रुख होने की कैद है, इसके लिए ना तहारत की कैद है, इसके लिए ना वजू की कैद है, कोई भी नहीं है भाई। जब कोई भी नहीं है तो लिहाजा अल्लाह का जिक्र करते रहो, सुबह शाम उठते बैठते लेटे चलते फिरते जिक्र करते रहो, कोई मसला इसमें नहीं है। तो ये सबसे आसान, और इसमें खुद अल्लाह ने फरमाया कसरत से जिक्र करो, कसरत से जिक्र। हमारे उस्ताद तो ये फरमाया करते थे कि कसरत से क्या मुराद है, कितना कसरत से जिक्र हो, फरमाया अल्लाह को इतना कसरत से याद करो, इतना कसरत से याद करो कि लोग तुम्हें मजनू पागल कहने लग जाएं। जिस तरह कोई अपने माशूक का जब उसके दीवाने में उसके इश्क में मुबतला हो जाए, वो सुबह शाम उसी का नाम ले रहा है, उसी का नाम ले रहा है, जी थोड़ा सा उसी का नाम ले रहा है, तो ऐसी सूरत में लोग उसको पागल कहने लग जाते। तो अल्लाह का जिक्र भी इतनी कसरत से करो कि लोग तुम्हें मजनू कहने लग जाएं, पागल कहने लग जाएं, इतना जिक्र। तो ये भी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी इन आयात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो ये कि याय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा, ईमान वालों अल्लाह का जिक्र खूब कसरत से याद करो, कसरत से किया करो। हदीस में भी आता है ना कि जब इंसान क़यामत के दिन जन्नत में चला जाएगा उसको एक अफसोस रह जाएगा जन्नत में जाने के बाद कि अल्लाह दुनिया के वो मेरे लम्हात जो मेरे ज़ाया हो गए, काश मैं वो ज़ाया ना करता, आपके जिक्र में उसको लगा दे। चीज है कि हमें वहां जाके भी अफसोस रहे, तो क्यों ना इंसान अपनी जिंदगी, आप ऑफिस में हैं, आप घर में हैं, आप सो रहे हैं, आप सोने की कैफियत में हैं, आप जब भी जिक्र करते रहो जब तक इंसान है, अल्लाह ताला हमें इन आयात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जी मैं अटेंडेंस ले लूँ फिर उसके बाद आपका कोई